Good morning students. Open your English book. पेज नंबर 27. आज हम रीड करेंगे साउंड ऑफ ई जी एंड. ओके लेट्स स्टार्ट. L E G leg, K E G cake, P E G peg, B E G bag. Repeat again. L E G leg, K E G cake, बैग, BEG बैग. ओके नेक्स्ट देखो. राइट द मिसिंग लेटर, फिल द गैप विद ई एंड रीड अलाउड. यहाँ पे जो मिसिंग है आपने उनमें ई फिल करना है